दोस्तों आज हमारा रियाद से तबूक जर्नी का दूसरा दिन शुरू हो रहा है और सुबह तकरीबन 5 बजे फजर की नमाज़ पढ़ के मैं निकला। अभी अंधेरा था और रोड पर ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा कम थी। तकरीबन 150 किलोमीटर सफ़र करने के बाद एक पेट्रोल पंप पर रुका डीजल भरवाने के लिए और अंधेरा काफ़ी ख़त्म हो गया था, सुबह हो गई थी। दोस्तों डीजल फिलिंग करवाने के बाद मेरा सफ़र दोबारा शुरू हो गया और मैं इस सफ़र पर बहुत एक्साइटेड था क्योंकि पाकिस्तान से वापसी के बाद ये तबूक की तरफ मेरा पहला ट्रिप था। लेकिन वही हुआ जिसका डर था। तबूक अभी 250 किलोमीटर बाकी था तो गाड़ी का लेफ्ट साइड वाला जो व्हील है वो जाम हो गया, उससे धुआं निकलने लग गया। तो 50 किलोमीटर मुझे वापस एक मैकेनिक के पास गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता चलाकर आना पड़ा, जिसकी वजह से व्हील बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था और धुआं निकल रहा था। ये वाला सारा दिन तो वर्कशॉप पर ही गुजर गया और क्योंकि गाड़ी का काम बहुत ज़्यादा निकल आया था और भूख भी लग गई थी। गाड़ी ठीक होने के बाद तकरीबन 6 बजे मैं तबूक की तरफ निकला और ये रोड खूबसूरत लाइटिंग देखते हुए मैं 10 बजे तबूक पहुंचा। तो वहाँ पे सामान उतारा और रात वहीं पे सो गया। आज जुमेरात का दिन है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा सफ़र 8 बजे तबूक से शुरू हुआ। मेरी कोशिश तो यही है कि रात तक मैं अपने रूम पे पहुंच जाऊं क्योंकि कल से वीकेंड स्टार्ट हो रहा है और छुट्टी है। सऊदी में काम करने वाले तमाम भाइयों की अक्सरियत यही कोशिश होती है कि जुमेरात वाले दिन वो शाम को अपने घर रूम पे पहुंच जाएं ताकि जुम्मे की छुट्टी एंजॉय कर सकें। इस नए बनने वाले खूबसूरत पार्क के पास से गुजरना हुआ जहाँ नई घास लगाई गई थी और उसको पानी दिया जा रहा था। तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 8-9 घंटे ड्राइव करने के बाद मैं अल कसीम पहुंच आया। यहाँ से रियाद तकरीबन 350 किलोमीटर रह गए थे और मैं इंशाल्लाह उम्मीद है कि रात 10-11 बजे तक रूम पे पहुंच जाऊंगा रियाद। सीम में मैं जब भी आता हूँ तो इस पेट्रोल पंप से गाड़ी में डीजल फिल करवाता हूँ। ये पंप बहुत ही ज़्यादा बड़े रकबे पर फैला हुआ है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिए। शुक्रिया।